बारिश से भीगी सड़क पर एक छोटा सा सफेद कबूतर घायल पड़ा था। उसके पंख भीग चुके थे और वह हिल भी नहीं पा रहा था। लोग उसके पास से गुजरते रहे, लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की। तभी एक गोल्डन रिट्रीवर वहां आया। उसने कबूतर को देखा और धीरे से उसके पास बैठ गया। उसने अपने प्यार से कबूतर को संभाला और उसे अपने मालिक के पास ले गया। मालिक ने उसकी देखभाल की, उसे खाना और पानी दिया और धीरे धीरे कबूतर ठीक होने लगा। कुछ दिनों बाद वही कबूतर खुले आसमान में फिर से उड़ रहा था। कभी कभी इंसान नहीं, एक जानवर ही इंसानियत सिखा देता है।